टाइपिंग में हमारी क्या क्या चीजें होती हैं, हिंदी की करनी होगी, इंग्लिश की करनी होगी, कौन से फॉन्ट पर होगी, कैसे करनी होगी, जो भी डाउट तुम्हारे मन में हो सकते हैं वे सारे डाउट यहां पर मैं आपके सामने लेकर के आया हूं और एक एक करके उन सभी डाउटों का आपको जवाब भी दूंगा। उन जवाबों को देने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपकी जो टाइपिंग है बीएसएफ एचसीएम की, इसमें कुछ बदलाव हुए हैं। क्या हुए हैं? इसमें कुछ बदलाव हुए हैं, यानी कि जो 2023 वाली आपकी जो वैकेंसी 2022 में आई थी और 2023 में फाइनल हुई थी, उसमें और इसमें टाइपिंग में कुछ अंतर हुआ है, तो उसके बारे में भी हम चर्चा कर रहे होंगे। सबसे पहले आपका सवाल उठता है कि भैया टाइपिंग होती कब है, तो मैं आपको जवाब दे चुका हूं कि जब आपका जो सीबीटी हो जाएगा, इसका रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद आपके जो बच्चे सीबीटी पास कर लेंगे उसमें से कई गुने बच्चे आपके बुलाए जाएंगे। ठीक है, किसके लिए? टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे। तो टाइपिंग कब होगी? सीबीटी के बाद होगी। और कितने बाद होगी? तो मैं कह सकता हूं कि 2 से 3 महीने का समय आपको मिल जाता है। बाकी भैया मतलब ऐसी कुछ भी पक्का नहीं है। कई बार आपने देखा होगा दिल्ली पुलिस का जो फिजिकल 2 महीने 3 महीने 6 महीने बाद होता है, वो 15 दिन बाद करा लिया गया। तो ये कहीं लिखा नहीं है कि 2 या 3 महीने बाद ही होगा, हो सकता है सभी चीजें एक ही महीने में हो जाए। तो तुम्हें तैयार पहले से रहना होगा। तुम किसी को ये नहीं बता सकते कि अरे मेरा तो उसमें 90 नंबर थे, मेरा तो सिलेक्शन हो जाता, बट टाइपिंग ही बहुत जल्दी करा ली। नहीं, एक्सक्यूजेस नहीं चलेंगे। आपको मेहनत करनी होगी, आपको हर तरीके से तैयार रहना होगा कि पेपर के अगले दिन भी टाइपिंग करा लेगा ना, मैं तब भी कर दूंगा। उस लेवल की आपकी तैयारी होनी चाहिए। वैसे पेपर के बाद होती है और ये नॉर्मली एक अनुमान है। ठीक है बच्चे, चलो। इसके बाद एक दूसरा सवाल आपके मन में उठता है कि भैया टाइपिंग का कोई सर्टिफिकेट भी चाहिए क्या हमें? क्या हम किसी कंप्यूटर सेंटर पर जाकर के टाइपिंग सीखे, वहां से कोई सर्टिफिकेट ले जाए, वो जमा होगा? जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको कोई भी सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, आपको टाइपिंग आनी चाहिए। ओके, दो जवाब हमारे क्लियर हो गए। तीसरा सवाल उठता है बीएसएफ एचसीएम में कौन सी टाइपिंग करनी होगी? हिंदी करनी होगी, इंग्लिश करनी होगी, या दोनों करनी होगी? तो ये आपके पास चॉइस होती है। जिस दिन आपका एडमिट कार्ड आएगा टाइपिंग का, जब आप टाइपिंग देने के लिए बैठेंगे तो वहां पर आपको एक पीसी मिलेगा, एक कीबोर्ड मिलेगा आपका, और उसे आप चला करके पहले थोड़ा सा रफली ट्राई कर लेंगे उस तरह से। तो वहां पर आपसे पूछा जाएगा कि आप कौन सी टाइपिंग करेंगे, हिंदी या इंग्लिश। तो बच्चे मैक्सिमम जो बच्चे हैं वो इंग्लिश टाइपिंग ही करते हैं। बाकी आपके ऊपर चॉइस है, आपकी जैसी स्पीड अच्छी हो। तो इन दोनों नहीं करनी, इन दोनों में से कोई एक करनी है। और हिंदी में भी मंगल फॉन्ट, कुर्ती देव नहीं होता यहाँ पर, आपको मंगल फॉन्ट पर टाइपिंग करनी होती है अगर हिंदी में करना चाहते हैं तो। अन्यथा मैक्सिमम बच्चे इंग्लिश में ही कर रहे होते हैं, तो आप हिंदी या इंग्लिश में से किसी एक में कर सकते हैं। टाइपिंग स्पीड भैया कितने की मांगी जाती है? तो अगर मैं टाइपिंग स्पीड की आपके सामने बात करूं तो आप देखेंगे कि जो इंग्लिश की टाइपिंग स्पीड है हमारी, वो मांगी जाती है 35 वर्ड पर मिनट, और हिंदी की मांगी जाती है 30 वर्ड पर मिनट। लेकिन ये हमारी क्या होती है, नेट स्पीड मांगी जाती है। अब भैया नेट स्पीड क्या चीज है और ग्रॉस स्पीड क्या चीज होती है, तो अभी हम आगे चर्चा करेंगे। आपकी जो है ये 35 वर्ड पर मिनट स्पीड होनी ही होनी चाहिए, इसमें एक भी शब्द गलत ना हो। ठीक है, आगे चर्चा करेंगे, अभी सभी चीज डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। इससे पीछे हम कुछ और सवालों के जवाब ले लेते हैं। टाइपिंग स्पीड कितनी होनी चाहिए? अगर आप इंग्लिश की कर रहे हो तो 35 वर्ड पर मिनट, और अगर आप हिंदी की कर रहे हो तो 30 वर्ड पर मिनट। मैं यहाँ लिख देता हूँ, अगर आप हिंदी की कर रहे हैं तो 30 WPM, और अगर आप इंग्लिश की टाइपिंग कर रहे हैं तो 35 WPM की स्पीड हमें चाहिए होती है। ठीक है जी। टाइमिंग तो 10 मिनट तक आपको टाइपिंग करनी है। कितनी? 10 मिनट तक आपको टाइमिंग मिलती है टाइपिंग करने की। क्या बैक स्पेस अलाउड होता है या नहीं होता? क्या हम अपनी टाइपिंग करते समय बैक स्पेस दबा सकते हैं या नहीं दबा सकते? ये एक बड़ा सवाल है जो बदलाव हुआ है। इससे पहले जो वैकेंसी थी उसमें जो बच्चे सिलेक्टेड हुए उनसे मैंने बात की तो उन्होंने बताया कि तब बैक स्पेस अलाउड था, बट अब इस बार अभी हाल ही में एक आरटीआई लगाई गई थी, कुछ समय हो गया, और उसमें सीधा सीधा जवाब आपको दिया गया है कि कृपया आपके ऑनलाइन आरटीआई आवेदन पंजीकरण संख्या ये उपरोक्त संदर्भ में आपको सूचित किया जाता है कि सूचना के अधिकार ये मामलों में फिर भी आपको सूचित किया जाता है कि वर्तमान में सुरक्षा जो एचसीएम की वैकेंसी चल रही है इसमें बैक स्पेस का प्रावधान नहीं है, यानी कि आपको बैक स्पेस अलाउ नहीं होगा। तो ये एक बड़ा चेंज है, और जब बैक स्पेस अलाउ नहीं होता तो हमारी जिम्मेदारी कुछ ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि इसमें हम अपनी गलती को तो नहीं सुधार सकते। इसमें हम क्या कर सकते हैं कि हम अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा करके उस गलती जो हुई है उसे रिकवर कर सकते हैं। आप अपनी कोई गलती हो गई पीछे जाकर के उसे सही नहीं कर सकते, बट अगर आप अपनी स्पीड आपकी बहुत ज्यादा होगी तो आप उसे क्या रिकवर कर सकते हो एक तरीके से कि ठीक है गलती होगी तो मैंने उतनी देर में 10 शब्द कर दिए जिससे कि मामला बराबर हो जाए। और जानेंगे आगे डिटेल में। ठीक है जी, बैक स्पेस अलाउड है या नहीं। पैराग्राफ ऑन पेपर मिलेगा या फिर स्क्रीन पर ही दिखेगा, जैसे सीजीएल का पेपर होता है या दिल्ली पुलिस एचसीएम होती है या स्टेनो या फिर यूपीएससी के पेपर होते हैं, उनमें क्या है कि स्क्रीन पर ही हमें एक तरफ पैराग्राफ दिखाई दे रहा होता है और एक सॉफ्टवेयर होता है उसमें से देख करके हमें टाइप करना है। लेकिन इसमें बीएसएफ एचसीएम के पेपर में आपको जो पेज है, वो जो पैराग्राफ है वो ऑन पेपर मिलता है, ऑन पेपर, और वहां पर आपको एमएस वर्ड ओपन करके देते हैं। वो आपके नाम से एक फाइल बना देंगे, एमएस वर्ड ओपन कर देंगे, बोलेंगे आपका टाइम शुरू होता है अब, और उस पेज में से देख करके तुम्हें टाइपिंग करनी है। किसमें से? पेज में से देख करके। देखो जब ऑन स्क्रीन होती है चीजें तो टाइपिंग थोड़ी आसान हो जाती है, क्योंकि आपको सामने देखना है, उंगलियां नीचे रखनी है और ऐसे ऐसे करके टाइप करना है। लेकिन जब ऑन पेज होता है तो आपकी एक नजर पेज पर होनी चाहिए और फिर आपको इस तरह से टाइप करनी रहती है चीजें, तो थोड़ी सी क्या है इससे टाइपिंग अपनी
अच्छे स्तर की हो जाती है, मैं कहूँ थोड़ी सी इसका कठिन हो जाती है। तो इसके लिए प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा जरूरी है, और जिस तरीके से पेपर में होगी उसी तरीके से आपको प्रैक्टिस भी करनी है। ऐसा नहीं है कि आप कोई गेम डाउनलोड कर लिया, कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर लिया, सामने ही देख के करा कर लगे हैं और वहां पर तुम्हें पेपर पे मिली नहीं। तुम्हें प्रैक्टिस भी MS वर्ड ओपन करके, नोटपैड वर्डपैड ओपन करके और ऑन पेपर वाली ही आप यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। कैसे करनी है सभी चीजों पर चर्चा करेंगे। तो ये सारे डाउट एक एक करके आपके यहाँ पर क्लियर हो रहे हैं। क्या हमें बोल्ड इटैलिक या अंडरलाइन भी करना होगा? जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्या हमें एंटर बटन भी दबाना होगा? आप सीधे सीधे टाइप करते चले जाएंगे, जो आपको दिया गया है वो MS वर्ड अपने आप उसे नीचे लाइन में ले लेता है, इसकी जरूरत नहीं है। क्या हमें शिफ्ट या कैप्स लॉक का ध्यान रखना होगा? जी हाँ, जहां पर भी आपको कैपिटल लेटर लिखा मिला है वहां पर आपको कैपिटल लिखना है, जो स्मॉल लिखा है उसे स्मॉल लिखना है। कैप्स लॉक वगैरह का ध्यान रखना है, ऐसा ना हो कि सारा का सारा कैप्स लॉक ऑन करके आप लिख दो या सारा स्मॉल में लिख दो। जहां पर तुम्हें जैसे अगर मान लो एक अक्षर कैपिटल लिखना है तो हम शिफ्ट के साथ बटन दबा करके उसे कैपिटल लिख लेते हैं, ठीक है। तो कैप्स लॉक और शिफ्ट का बहुत ध्यान रखना है, और स्पेशल कैरेक्टर का ध्यान रखना है आपका। क्या स्पेशल कैरेक्टर भी आते हैं? हाँ भैया, स्पेशल कैरेक्टर भी आपके आते हैं, आ सकते हैं। तो जो भी होगा वो सभी चीजों पर आपको यहाँ पर ध्यान देना है। क्या टाइपिंग बहुत हार्ड होगी? देखो सिंपल सी बात है, जिस बच्चे की तैयारी बहुत अच्छी है उसके लिए वो हार्ड नहीं है, जिस बच्चे की तैयारी कम है उसके लिए वो बहुत हार्ड है। तो हम इसका क्या सॉल्यूशन कर सकते हैं? हम इसका क्या सॉल्यूशन कर सकते हैं कि अगर आपकी देखो 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड मांगी है, कितनी? 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड मांगी है। लेकिन अगर हम यहाँ पर देखें, अगर आप अपनी स्पीड को 50 वर्ड पर मिनट कर लेते हो, कितना? 50 वर्ड पर मिनट, फिर आपको बहुत ज्यादा समस्याएं नहीं होंगी। क्यों नहीं होंगी, कैसे नहीं होंगी, अभी मैं आपको और आगे बताऊंगा, ठीक है। तो टाइपिंग बहुत हार्ड होगी, अगर आप अभी से तैयारी शुरू करोगे तो आप कर सकते हो, नहीं होगी। क्या आप टाइपिंग पास कर पाऊंगा? बिल्कुल कर पाओगे। लेकिन अगर तुम ये सोचोगे कि जिस दिन मेरा रिजल्ट आ जाएगा पेपर का और मैं बिल्कुल ही टाइपिंग के लिए क्वालिफाई कर जाऊंगा तब ही मैं जाकर के अपना दे पाऊं, तब मैं जाकर के अपनी टाइपिंग शुरू करूं, तो सॉरी बट आप तब टाइपिंग नहीं कर पाएंगे अगर आपने कभी नहीं सीखी है तो, ठीक है जी। चलिए, क्रॉस स्पीड और नेट स्पीड में क्या अंतर होता है? तो ये तो आपके मन के जो सवाल थे उनके मैंने आपको कुछ जवाब दिए। टाइपिंग से संबंधित चर्चा अभी और आगे डिटेल में हमें करनी है। ये सारे आपके यहाँ पर डाउट खत्म हो गई, ठीक है जी। ये मैंने आपको RTI का जवाब भी दिखा दिया। रूल से इंग्लिश या हिंदी एक करनी है। टाइपिंग टाइमिंग 10 मिनट है। नेट स्पीड इंग्लिश की 35 वर्ड पर मिनट चाहिए, और 5 की स्ट्रोक का एक वर्ड माना जाएगा। 5 की स्ट्रोक यानी कि आप 5 अक्षर लिखोगे तब जाकर के एक शब्द माना जाएगा। अगर तुम इज लिख रहे हो तो वो इज एक शब्द नहीं माना जाएगा। अगर तुम आ लिख रहे हो कि भैया शिवम सर इज अ गुड टीचर, तो भैया जो इज आ लिखा है ना, ये एक शब्द नहीं है। आप 2 शब्द मानोगे ना, इज और आ नहीं, 5 अक्षरों का एक शब्द, और इसमें स्पेस भी काउंट होता है आपका, ठीक है जी। नेट स्पीड हिंदी में कितनी चाहिए? 30 वर्ड पर मिनट, और इसमें भी 5 की स्ट्रोक वर्ड। बैक स्पेस अलाउड है नहीं, पेपर से टाइप करना होगा। हिंदी अगर कर रहे हो तो मंगल टाइपिंग होगी। बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है आप सभी के लिए, वो ये कि जो आपकी एरर है आपकी, वो 5% अशुद्धियों तक आपको छूट दी जाएगी। मतलब कि अगर आप अपनी पूरी टाइपिंग में 5% एरर करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अगर 5% एरर करने के बाद आपकी 35 वर्ड पर मिनट स्पीड बन रही है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपने 5% से ज्यादा एरर करी तो आपने जो सही शब्द लिखे थे, एक गलती होने पर, एक शब्द गलत होने पर आपके 10 सही शब्द को काट लिया जाएगा। मतलब आपकी जो एक्यूरेसी है वो इतनी परफेक्ट होनी चाहिए कि बहुत ज्यादा, तभी जाकर के आप अपनी टाइपिंग क्वालिफाई कर पाओगे। क्योंकि एक गलत होने पर 10 सही को काट लेना एक बहुत बड़ा नंबर होता है बच्चे। तो आपको एक्यूरेसी परफेक्ट रखनी है, जिससे कि आपकी ये नौबत ही ना आए कि 5% से ज्यादा गलती आप यहाँ पर करो, ठीक है। 5% अशुद्धियों के बाद प्रति गलती 10 अशुद्ध शब्द की दर से नकारात्मक शब्द क्या है, काट लिए जाएंगे। कैसे भैया? देखो मैं आपको समझाता हूं। यहाँ पर इस वाले पेज पर समझते हैं। देखिए, मान लीजिए इंग्लिश की जो टाइपिंग है वो 35 मिनट पर वर्ड पर मिनट चाहिए। अब 10 मिनट टाइपिंग करनी है आपको। कितनी देर? आपको जो टाइपिंग करनी है वो 10 मिनट करनी है। यानी कि अगर आप बिल्कुल भी कुछ गलत नहीं करते हो, एक भी अक्षर, तो आप कम से कम 10 मिनट में 350 वर्ड टाइप आपको करने होंगे। कितने? 350 वर्ड्स आपको यहाँ पर टाइप करने होंगे। और क्योंकि एक शब्द को 5 वर्ड से माना जाता है, कितना? 5 कैरेक्टर, 5 की स्ट्रोक्स आपके होने चाहिए। तो ओवरऑल हमारे जो की स्ट्रोक होंगे वो कितने होंगे? 35 दूनी 70, 700, 1400, 1750। यानी कि कम से कम 1750 की स्ट्रोक आपके होने चाहिए, तब जाकर के आपकी टाइपिंग क्वालिफाई मानी जाएगी। लेकिन ये 35 वर्ड पर मिनट जो आपको दिया गया है, ये तब है जब बिल्कुल एरर फ्री सब कुछ होगा। लेकिन ऐसा तो नहीं है कि आपसे गलतियां नहीं होंगी। हम यहाँ पर मानकर चलते हैं फॉर एग्जांपल कि मान लीजिए आपकी स्पीड 40 वर्ड पर मिनट की है। आपकी जो स्पीड है वो 40 वर्ड पर मिनट की है। अब आपने 10 मिनट तक 40 की स्पीड से जब टाइप करा तो आपने टोटल 400 वर्ड टाइप कर दिए। कितने वर्ड टाइप कर दिए? टोटल 400 वर्ड आपने यहाँ पर टाइप कर दिए, ठीक है भैया। अब हुआ क्या कि 400 आपने टाइप करे जल्दी जल्दी में, टाइप करते समय तो आपको पता ही नहीं चल रहा कितना गलत है कितना सही है, तो ये आपने गलत कर दिए। मतलब 400 वर्ड आपने टाइप कर दिया, और हुआ क्या कि 400 में से आपसे 10 शब्द ऐसे हो गए जो गलत हो गए। कैसे हो गए? 10 शब्द ऐसे थे जो कि हमारे गलत हो गए। अब भैया कितने बचे आपके? सही कितने थे? 39।
तो 39 का जब हम 10 में भाग देंगे तो अब आपकी जो नेट स्पीड निकल करके आएगी वो 390 निकल करके आएगी, मतलब 39 की स्पीड निकल करके आएगी। 390 शब्द आपके सही टाइप है। अभी तक नेगेटिव का कुछ नहीं कटा है, जो गलत करा है बस वही आपका यहाँ पर कटा है। ठीक है जी भैया, कितनी ऐसे जैसे 10 शब्द यहाँ पर गलत, हम कितने गलत कर सकते हैं? तो आपको पता है कि 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड है और 10 मिनट तक करनी है, तो 350 है ना, 350 शब्द, और इसका 5%, तो इसका 5% आपका कितना हो जाएगा? लगभग 17 आपके शब्द जो हैं वो आप यहाँ पर गलत कर सकते हैं। इससे ज्यादा आप गलत नहीं करेंगे, यानी कि जहां आपने 18 या 19 एक भी शब्द गलत करा तो वहां पर आपके 10 सही शब्दों को काट लिया जाएगा। एक बार दोबारा समझते हैं कि मान लीजिए आपकी जो स्पीड है वो 50 वर्ड पर मिनट है। कितनी? 50 वर्ड पर मिनट है, और आप 10 मिनट तक करते हैं क्या? टाइपिंग अपनी, और आपने टोटल 500 वर्ड टाइप कर दिए। कितने? 500 वर्ड आपने यहाँ पर अपने टाइप कर दिए भैया। ठीक है जी, 500 वर्ड हमने यहाँ पर टाइप कर दिए। अब हुआ क्या कि इस 500 वर्ड में से लगभग 20 शब्द ऐसे थे जो कि आपसे गलत टाइप हो गए। कैसे गलत टाइप? तो आप देखेंगे कि 500 माइनस 20/10, और हम यहाँ पर क्या करेंगे? 480, लेकिन 480 तो 20 जो गलत हुए वो वाले हो गए। इसके अलावा आपको छूट थी, मान लो अप्रोक्स 17.5 छोड़ करके हम 17 मान लेते हैं, 17 तक की। आपने 3 एक्स्ट्रा और गलत करे हैं शब्द, तो 3 एक्स्ट्रा शब्द गलत करने के लिए आपके 30 और कटेंगे, 30 शब्द और कटेंगे, तब आप इसमें भाग दोगे 10 में से, तब जाकर के जो आपकी स्पीड है वो 45 वर्ड पर मिनट निकल करके आएगी। मतलब आप समझ रहे हो कि आप टाइप तो करके आए 50 वर्ड पर मिनट की स्पीड से, लेकिन जो 3 एक्स्ट्रा गलती आपने कर दी, 17 और उसके अलावा 3, तो उन 3 की वजह से आपकी स्पीड कितनी ज्यादा घट गई। तो ये चीज आपको ये बताती है कि अगर तुम्हारी टाइपिंग स्पीड 35 की ही है तो बच्चे मुश्किल है कि आप टाइपिंग को पार कर पाओ। आपकी स्पीड कम से कम, अगर बहुत एक्यूरेसी के साथ आप काम करते हो तो 40 की होनी चाहिए। नहीं तो मैं तुम्हें जो सलाह दूंगा वो ये दूंगा कि तुम्हारी स्पीड 45 से 50 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। और ये इंग्लिश की स्पीड है तो ये संभव भी है, क्योंकि आप और हम सब व्हाट्सएप पर ही बात करते हैं, हमें पता है ए कहाँ होता है, बी कहाँ होता है, सब कुछ। बस प्रैक्टिस जितनी ज्यादा आप कर लो, तो आप जो अपनी टाइपिंग स्पीड आपकी कितनी भी अभी आ रही हो, आपको जो यहाँ पर लेकर चलना है टारगेट, वो कम से कम 45 से 50 वर्ड पर मिनट लेकर के चलना है। अगर अभी आ रही है तो भी इसे प्रैक्टिस में बरकरार रखो, और अगर नहीं आ रही अभी इतनी स्पीड तो रोज प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस को बढ़ा दो, लेकिन इसे कंटिन्यू रखो। क्योंकि अगर आपने 45 से कम करी या 40 से कम करी तो बच्चे संभावना नेगेटिव में चली जाएगी, और जैसे ही चीजें नेगेटिव में गई, एक बार फिर देख लेते हैं। मान लो 45 की स्पीड आपकी, 10 मिनट तक आपने टाइपिंग करी, 450 वर्ड आपने यहाँ पर टाइप कर लिए। कितने? 450 वर्ड भैया आपने टाइप कर लिए। और आपसे क्या हुआ? गलती हो गई। 450 में से मान लो 25 शब्द ऐसे हो गए जो आपसे गलत हो गए। तो अब आपके सही कितने हुए भैया? 425 सही हुए, 425। लेकिन हमें तो परमिशन कितने तक थी? 17 तक ही थी। हमने कितने और गलत सही कर, मतलब गलत कर दिए? 8 एक्स्ट्रा कर दिए, और 8 एरर जो हमें छूट मिली उसके अलावा 8 गलत करने पर 10 वर्ड पर मिनट कटे, पर शब्द कटेगा तो 80 कटेंगे। अब जैसे ही आप यहाँ पर 80 घटाओगे और बटे 10 करोगे तो 425 में से जब 80 जाएंगे तो कितने बचेंगे? बताओ जल्दी से। अगर मैं से 75 मान लूं तो ये हमारे यहाँ पर 345 रह जाएगा। कितना रह जाएगा? 345 रह जाएगा भैया। ठीक है, और 345 बटे 10 जैसे ही तुम करोगे तो यहाँ पर आएगा 34.5, और स्पीड चाहिए थी 35.5 की, मतलब 35 की स्पीड चाहिए थी, और आपने 34 की निकाली है, मतलब आप फेल हो चुके हैं। समझ रहे हो? मैंने अलग अलग तरीके की पॉसिबिलिटीज बता करके 45, 40, 50, 35 सब तरीके की पॉसिबिलिटी बता करके आपको समझा दिया कि आपको एरर से बचना है। आपको सबसे ज्यादा कोशिश ये करनी है कि आपकी 17 गलतियां भी ना हो पाए, और आप बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ चीजों को लेकर के चलो। ठीक है बच्चे, तो जितने भी आपके डाउट हो सकते थे, अच्छा एक चीज बहुत जरूर ध्यान रखनी है, इससे आप बहुत बड़ी गलती कर सकते हो और उससे बच भी सकते हो, कि जब भी आप टाइप करो तो एक तो ये चीज देखो कि कोई भी छूट ना जाए। जब हम टाइपिंग कर रहे होते हैं तो ऐसा ना हो कि इस वाली लाइन के बाद तुम इस वाली लाइन पे आ जाओ, तुमने बीच की पूरी लाइन ही छोड़ दी, तो पता चला कि 10-15 गलती तो एक साथ ही हो गई, तुमने एक लाइन छोड़ दी तो, और तुम यहीं पर फेल हो गई। तो खुद से कोई नई लाइन नहीं जोड़ देनी है, या शब्द नहीं जोड़ना है, और कोई भी शब्द या लाइन छोड़े नहीं, वरना प्रत्येक छोड़ा गया शब्द, बदला गया शब्द गलती मानी जाएगी। यानी कि अगर आपने कोई शब्द बदल दिया है या उसे छोड़ दिया है, कोई लाइन पूरी छोड़ दी है, तो वो गलती मानी जाएगी। ठीक है जी, चलिए।